दोस्तों, तुम सब कैसे हो। ये देखो डंपर के अंदर कितना सुंदर घोड़ा। तो चलो इसको आगे लेकर चलते हैं दोस्तों। वाओ, अरे ये देखो यहाँ पर तो रेस लगने वाली है दोस्तों। ये देखो, वाओ, अरे अरे देखो देखो घोड़ा एलिफेंट। ओए ओए, नो नो नो, ये तो नीचे गिर गई। ये देखो एलिफेंट सबसे आगे, ओए घोड़ा भी नीचे गिर गया। वाओ गाइस, ये देखो एलिफेंट तो रेस जीत गया। ओए नो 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 नो, अरे ये क्या, ये देखो ट्रेन के आगे तो बेबी आ गया। दोस्तों ये देखो, इसकी तो हेल्प करनी पड़ेगी, ये तो मुश्किल में है। अरे देखो देखो, ट्रेन तो इसको लेकर जा रही है दोस्तों, कुछ तो करना पड़ेगा। अरे अरे अरे, इसको बचाना पड़ेगा दोस्तों। देखो देखो, ये तो आगे जा रहा है, ट्रेन तो रुक ही नहीं रही दोस्तों। इसको तो रोकना पड़ेगा दोस्तों। चलो चलो चलो, इसको रोकते हैं। ये देखो बेबी बचाने आ रहा है। वाह, चलो चलो दोस्तों, हम इसकी हेल्प कर देते हैं। चलो चलो, इस ट्रेन को रोकना पड़ेगा। वाह, ये देखो बेबी को हमने बचा लिया। चलो छोटा बेबी चिंटू, तुम यहाँ से दूध पी लो। वाह, वेरी नाइस दोस्तों, बहुत बढ़िया। ये देखो आगे चलो। ओए वाह, ये देखो, अरे ये क्या, ये तो एक मॉन्स्टर कार है, साथ में सुपर कार। तो चलो इसको चला कर देखते हैं। चलो सबसे पहले इसका बटन ऑन करते हैं यहाँ से। वाह, अरे देखो देखो कितनी बढ़िया लाइट्स जल रही हैं। वाह गाइस, ये तो बहुत बढ़िया है। ओ ओ ओ ओ, रुको रुको रुको, किधर जा रही हो। नो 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 नो, बहुत बढ़िया। चलो चलो, ये देखो, अरे वहाँ पर देखो, वहाँ पर क्या है, वो तो मॉन्स्टर कार है। वाह, अरे अरे देखो देखो, अरे पागल हो गए हो क्या। चलो चलो आगे चलो। ये देखो, अरे ये देखो, यहाँ पर एक और ट्रेन आ रही है और साथ में कितने सुपर हीरो यहाँ पर रेत के अंदर फंसे हुए हैं। ये क्या, अरे ये तो शीप नजर आई मुझे। ये देखो यहाँ पर कितने सारे एनिमल्स और हेलीकॉप्टर भी है। तो चलो सबसे पहले इसको बाहर निकालना पड़ेगा। ये देखो खुदाई वाला बेलचा। तो चलो सबसे पहले यहाँ से निकालेंगे दोस्तों। वाओ, ये क्या, अरे देखो देखो यहाँ पर कुछ है। अरे ये तो एक जिराफ है। वाओ, बहुत बढ़िया, इसको यहाँ पर रखते हैं दोस्तों। चलो चलो चलो, यहाँ से और निकालते हैं। ये देखो शीप। चलो चलो दोस्तों, पहले इसको निकालना पड़ेगा। वाह, ये तो कितनी प्यारी है। तो चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं। वेरी नाइस। ओके, चलो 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 आगे चलो इसको। अरे ये देखो, अरे मुझे भी निकालो। है ये क्या, अरे दोस्तों इसको भी निकालना पड़ेगा। अरे दोस्त तुम फिक्र मत करो। ये देखो, ये तो एक टर्टल है दोस्तों, साथ में उसका बेबी है। तो चलो और यहाँ पर क्या है, अरे मुझे भी निकालो। है ये क्या, अरे ये तो एक डक है। क्वा क्वा क्वा। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं दोस्तों। वाह, ये देखो, अरे यहाँ पर भी कुछ है दोस्तों, हमें बहुत मजा आ रहा है। चलो चलो चलो, आप लोग वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये देखो हमें कैमल मिली। तो चलो इसको यहाँ पर लाइन में खड़ा कर देते हैं। वेरी नाइस। ओके, चलो चलो, लास्ट पर हमारे पास क्या है, यहाँ पर देखो। अरे अरे देखो देखो, यहाँ पर भी कुछ है। अरे मुझे जल्दी निकालो। हैं, ये तो एक बारहसिंगा है दोस्तों। वाह,